अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूँ रहीम यार खान रेलवे स्टेशन पे। 9041। वन आप खैबर मेल GEU-40-9041 के साथ रहीम यार खान रेलवे स्टेशन पे अराइवल करते हुए मेल GEU-40-9041 के साथ रहीम यार खान रेलवे स्टेशन से डिपार्चर करते हुए, और यह डिपार्चर वैसे लगा दिया है। वन अब खैबर मेल रहीम यार खान रेलवे स्टेशन से डिपार्चर हो रही है, जिसको लीड कर रहा है GEU-40-9041, और जिस पर ड्राइवर हैं आज फारूक सुल्तान साहब और असिस्टेंट ड्राइवर हैं शेरियर सत्तार भाई। और ये पाकिस्तान पोस्ट की एक बोगी है जिसके अंदर काफ़ी तरह के मेल्स जाते हैं डिफरेंट सिटी में। काफ़ी अच्छा ट्रैक साउंड आ रहा है।